नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। आइए हम इसको पूरे डिटेल से देखेंगे और जानेंगे। जो आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के संबंध में ये खबर निकल कर आ रही है, क्या बड़ी खबर निकल कर आ रही है, क्या महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ रहा है, ये कहा जा रहा है, इसको हम पूरे डिटेल से देखेंगे और जानेंगे। जिसमें हम आपको बता दें कि ये खबर जो आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के लिए निकल कर आ रही है। इस समय जो है कि मानसून सत्र जो है कि शुरू हो गया है संसद का। इस संसद में जो है कि मानसून सत्र शुरू हो गया है, जिसमें जो है कि हम आपको बता दें कि विपक्ष नेता राहुल गांधी जी के द्वारा आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं पे जो है कि चर्चा किए जाने को लेकर जो है कि बड़ी खबर निकल कर आ रही है। संसद में आंगनबाड़ी बहनों की जो है कि समस्याओं को जो है कि चर्चा किया जाएगा। आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं का जो है कि समाधान करने के लिए सरकार के समक्ष जो है कि रखा जाएगा कि क्या क्या जो है कि आंगनबाड़ी बहनों की समस्याएं हैं। जिसमें जो है कि आंगनबाड़ी बहनों की हम प्रमुख समस्याएं बता दें, जो विपक्ष नेता राहुल गांधी जी के द्वारा मोदी सरकार के समक्ष जो रखी जाएंगी समस्याएं, उन समस्याओं से एक बार हम आपको अवगत करा दें कि आंगनबाड़ी बहनों की सबसे बड़ी समस्या है मानदेय की। जो आंगनबाड़ी बहनों को एक सम्मानजनक जो है कि मानदेय दिया जाए और एक देश में जो है कि एक मानदेय जो है कि लागू होनी चाहिए। पूरे देश भर में जो है कि एक समान मानदेय लागू करने के संबंध में जो है कि ये बात कही जा रही है। साथ में हम आपको बता दें कि दूसरी बड़ी जो है कि आंगनबाड़ी बहनों को जो है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के आदेशानुसार उनको ग्रेच्युटी लागू होनी चाहिए। रिटायरमेंट के बाद जो है कि एक मुश्त धनराशि का प्रावधान होना चाहिए। तीसरी बड़ी मांगे हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी बहनों को जो जब रिटायरमेंट हो जाती हैं, उनको जो है कि रिटायर के बाद उनके जो है कि मानदेय के आधे उनको पेंशन दिया जाना चाहिए। और सबसे बड़ी समस्याएं इस समय के जो है कि चल रही है, जो 3 महीने 4 महीने से जो सबसे बड़ी समस्याएं आंगनबाड़ी बहनों की, वो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में जो FRS सिस्टम लागू किया गया है, उसका जो है कि समाधान किया जाए, उसको बंद करके जो है कि पुराने सिस्टम से जो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषाहार का वितरण किया जाए। इस वजह से कि आंगनबाड़ी वर्करों के साथ साथ जो है कि लाभार्थी भी परेशान है। आइए हम इसको पूरे डिटेल से देखते और जानते हैं। एक और बड़ी जो है कि हम बता दें कि ये जो है कि जो कांग्रेस के नेता हैं, विधायक हैं, उनके द्वारा जो है कि देखिए यहाँ पे आंगनबाड़ी वर्कर उनसे जो है कि संपर्क किए हैं, उसके बाद क्या कही है आइए देखिए, यहाँ पे देखते हैं और जानते हैं। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि आपको सबसे पहले ये दिख रहा होगा खबर की, आपको दिख रहा होगा कि भाजपा सरकार को आत्मनिर्भर महिलाएं क्यों खटकती हैं, क्या ग्रामीण बहनों की तरक्की आपको रास नहीं आती। कहा जा रहा है कि क्या यही है विष्णु सरकार का महिला सशक्तिकरण। ये कहा जा रहा है कि महिलाओं की जो है कि आत्मनिर्भर बनाने का जो कार्य है, वो जो है कि भाजपा सरकार को जो है कि क्यों खटकती है, आखिर क्यों जो है कि उनको आत्मनिर्भर नहीं बनाया जा रहा है। जो केवल भाजपा सरकार महिलाओं के आत्मनिर्भर की बात करती है और जहाँ पर आंगनबाड़ी वर्करों की मानदेय एक सम्मानजनक देने की बात होती है, वहाँ जो है कि पीछे घूम जाती है भाजपा सरकार, वहाँ पर मुड़कर भी एक बार नहीं देखती है। जो आंगनबाड़ी वर्कर अपनी हक की लड़ाई लड़ती हैं, अपनी हक की मांग करती हैं, उन आंगनबाड़ी वर्करों की जो है कि एक नहीं सुनी जाती। आंगनबाड़ी वर्कर जो है कि हड़ताल करती हैं, प्रदर्शन करती हैं, उसके बाद भी जो है कि आंगनबाड़ी बहनों की नहीं सुनी जाती है। इस पे कहा गया है कि आंगनबाड़ी बहनों की जो ये आत्मनिर्भर बनाने की बात है महिलाओं को, क्या यही जो है कि आत्मनिर्भर आंगनबाड़ी बहनें हैं। साथ में कहा जा रहा है कि विष्णु सरकार जो आंगनबाड़ी की भाजपा सरकार अपने आप को कह रही है, क्या यही विष्णु सरकार है जो आंगनबाड़ी वर्करों को एक बंधुआ मजदूर के समान जो है कि मजदूरी दे रही है, इतने कम मानदेय में जो है कि काम करा रही है, जो दिन दिन भर जो है कि काम आंगनबाड़ी बहनों को करना पड़ रहा है। और उसके बाद हम आपको बता दें सबसे बड़ी यहाँ पे बात ये है कि जो विपक्ष नेता राहुल गांधी है, उनके द्वारा जो है कि संसद सत्र जो है कि शुरू हो चुका है। संसद सत्र हम आपको बता दें कि जो शुरू हुआ है वो जो है कि 21 जुलाई 2025 को संसद सत्र का जो है कि शुरुआत हो चुका है, जिसमें आंगनबाड़ी बहनों द्वारा जो है कि अपनी समस्याओं से राहुल गांधी के से अवगत कराई हैं कि हमारी क्या क्या जो है कि प्रमुख समस्याएँ हैं, हमारी क्या क्या जो है कि समस्याओं का समाधान होना चाहिए। जिसमें जो है कि राहुल गांधी से जो है कि अवगत कराने के बाद राहुल गांधी जी के द्वारा जो है कि ये आश्वासन दिया गया कि आंगनबाड़ी वर्करों के जो समस्याएं हैं उसके समाधान के लिए हम संसद में जो है कि मांग करेंगे और जो है कि संसद में सरकार के समक्ष रखेंगे। और जो है कि इसके संबंध में जो है कि बात कही गई थी, जिसमें हम आपको बता दें कि यहाँ पे राहुल गांधी जी के द्वारा जो आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं का समाधान करने की बात जो है, इसमें मानदेय के लिए जो आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय एक सम्मानजनक जो है कि 26,000 रुपये की मांग की जा रही है कि आंगनबाड़ी वर्करों को 26,000 रुपये का मानदेय दिया जाए, वहीं आंगनबाड़ी सहायिकाओं को जो है कि 21,000 रुपये का मानदेय दिया जाए। और आंगनबाड़ी वर्कर जब रिटायर
रिटायरमेंट होती हैं तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को जो है कि जो सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार इनको ग्रेच्युटी लागू किया जाए। रिटायरमेंट के समय इनको जो है कि 5 लाख रुपए का ग्रेच्युटी दिया जाए और आंगनबाड़ी सहायिका को जो है कि 3 लाख रुपए का ग्रेच्युटी दिया जाए। साथ में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सहायिका मिनी बहनों के लिए जो समस्याएं हैं पेंशन की, उसमें कहा जा रहा है कि जब ये रिटायरमेंट हो जाती हैं तो इनको जितना मानदेय दिया जा रहा है उस मानदेय के आधे इनको जो है कि पेंशन लागू किया जाए, इनको पेंशन दिया जाए। और आंगनबाड़ी बहनों की जो है इस समय एफआरएस सिस्टम की जो समस्याएं हैं, जिससे जो है कि लाभार्थी के साथ साथ जो है कि आंगनबाड़ी वर्कर जो है कि परेशान है, दिन भर जो है कि वहाँ पे परेशान हो रही है। उसके बाद भी जो है कि फेस नहीं मैच हो रहा है, तो कहीं पे जो है कि नेटवर्क की समस्या, तो कहीं पे ऐप की समस्या, तो कहीं पे मोबाइल की समस्या, जिसमें हम आपको बता दें कि जो आंगनबाड़ी वर्करों को विभाग के द्वारा मोबाइल फ़ोन दिया गया है, वो जो है कि अच्छे क्वालिटी का न होने के कारण आंगनबाड़ी बहनों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, काफ़ी उससे परेशानी हो रही है। साथ में जो आंगनबाड़ी वर्करों को फ़ोन दिया गया है वो जो है कि अच्छे क्वालिटी का नहीं है, जो जिसमें जो है कि 2 GB 1.5 GB का रैम है, वो जो है कि अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है, जिससे आंगनबाड़ी बहनें काफ़ी परेशान हो रही हैं। तो इन सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अब जो है कि संसद सत्र में जो है कि ये मानसून सत्र जो चल रहा है, इसमें आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं का समाधान जो है कि हो सकता है। आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को जो है कि सरकार सुन सकती है, उस पर जो है कि कुछ निर्णय इस बार जो है कि बड़ा देखने को मिल सकता है। इस वजह से कि विपक्ष नेता राहुल गांधी जी के द्वारा जो है कि इस बार जो है कि जोरदार तरीके से मांग की जाएगी, जोरदार तरीके से उठाया जाएगा इस मांग को। और उनके द्वारा आश्वासन भी दिया गया है कि जब तक हम संसद में रहेंगे तब तक जो है कि आंगनबाड़ी वर्करों की समस्याओं के लिए जो है कि सरकार से हम मांग करते रहेंगे, और जब तक जो है कि मांगें पूरी नहीं होती है तब तक जो है कि संसद में आंगनबाड़ी की आवाज़ जो है कि हम बनकर उठाते रहेंगे और गूंजती रहेगी आंगनबाड़ी बहनों की आवाज़। तो ये आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के संबंध में जो है कि बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जो भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनें इस वीडियो को देख रही हैं, वो जो है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि आंगनबाड़ी बहनों का एक सम्मानजनक मानदेय कितना होना चाहिए। एक जो है कि सम्मानजनक आंगनबाड़ी बहनों को जब रिटायरमेंट हो जाएंगी तो उनको जो है कि ग्रेच्युटी कितनी लागू हो, पेंशन इनको कितना दिया जाना चाहिए। और सबसे बड़ी समस्या जो आंगनबाड़ी बहनों की है कि एफआरएस सिस्टम है, एफआरएस सिस्टम जो है कि क्या ये बंद होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, और पुराने सिस्टम से जो वितरण किया जा रहा था वो पुराना सिस्टम सही है या जो है कि नया सिस्टम सही है। तो आप लोग जो है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपकी आवाज़ जो है कि एक ही गूंजनी चाहिए कि क्या एफआरएस सिस्टम रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। इस पर सबसे बड़ी जो है कि आपकी कमेंट बॉक्स में कमेंट जो है कि गूंजनी चाहिए। तो ये आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है, बहुत ही महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ रही है संसद से लेकर, जो कि हम आपको पूरे डिटेल से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले किसी महत्वपूर्ण खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।